जीगा भाई क्या ओपन कर रहे हैं? नहीं, क्लोज कर। ओ क्लोज कर रहे हैं। कौन सा क्या है वो? अपना फर्स्ट डिस्चार्ज है। फर्स्ट डिस्चार्ज वाल्व, इसको क्लोज कर रहे हैं अभी ना। हाँ, ये केपीसीएल में नीचे साइड रहता है जीगा भाई? ये वीआईपी है। अच्छा वीआईपी में। पीएची। क्या बोले? ये पीएची है। पीएचई डीआर डीआर पीएची। पीएचई कितना कितना का कंप्रेस है, मतलब कितना ये कंप्रेस करता है जीगा भाई? इसका कैपेसिटी 650 है। 650। तो इसका वाल्व जो डिस्चार्ज कौन सा स्टेज का है? फर्स्ट है। फर्स्ट स्टेज का डिस्चार्ज वाल्व नीचे साइड और ऊपर में 2 साइड रहता है ना? 2 वाल्व ऊपर में। 2 बार ऊपर 2 बार नीचे। 2 वाल्व ऊपर 2 वाल्व नीचे। हाँ। अभी इसमें जैसे अगर मान के चलिए इसमें से जो वाल्व निकलेगा उसको हम लोग डीजल से चेक करते हैं कि वो पास है कि सही है। हाँ, डीजल से चेक होता है। जी, अभी इसमें चेक करके आप फिट कर रहे हैं इसको।